हाय गाइस, वेलकम टू विजेता's ड्रीम किचन। हैशटैग स्वाद से दिल तक। आजकल जिसको देखो, जिससे बात करो, बस एक ही प्रॉब्लम फेस कर रहा है वो इंसान। कोल्ड कफ एंड फीवर। फीवर ठीक होने के बाद एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है इरिटेटिंग एंड स्टबन सी, वो है गले की खराश और खांसी, जो कि ठीक होने का नाम ही नहीं ले रही, चाहे आप कितने भी सिरप ले रहे हो। तो बहुत सी दवाइयाँ खा ली आपने, तो भी अगर आपकी खांसी ठीक नहीं हुई है तो बस एक छोटा सा नुस्खा, इसे आप ट्राई कर लो। एंड आई प्रॉमिस यू, पक्का प्रॉमिस, कि इससे आपको बहुत आराम मिलेगा। तो ये ले लिया 2 टेबलस्पून बादाम, 2 टेबलस्पून काली मिर्च और 1.5 टेबलस्पून चीनी। इन तीनों चीज़ों को पीस लेना है। अगर आप डायबिटिक हो तो चीनी की मात्रा बिल्कुल कम कर दो, और या फिर चीनी अवॉइड ही कर दो। इसे अब पीस लेना है। बहुत सी दवाइयाँ खा चुके आप, बस इसे एक बार ट्राई करो, देखना आपको बहुत आराम मिलेगा। इसे कैसे खाना है, कब, क्यों, किस समय, आई विल जस्ट लेट यू नो। एक फाइन सा पाउडर बना लें इसे। मिक्सी जार को ऑन ऑफ करते हुए मिक्सी को इसे पीस लें। जब हम कोई चीज़ पीसते हैं तो जार में थोड़ी गर्म हो जाती है, तो इसे डायरेक्ट अभी मैं जार में नहीं डालूँगी, एयरटाइट कंटेनर में इसे नहीं डालूँगी। पहले इसे एक बोल में निकाल के थोड़ा सा ठंडा कर लूँगी। छः साल से छोटे बच्चे को ½ टीस्पून और 6 के ऊपर किसी को भी, किसी उम्र वाले को भी 1 टीस्पून भर के देना है। कैसे देना है, कब और किसके साथ, आई विल जस्ट टेल यू लेटर। बस अब ये ठंडा हो गया, इसे मैं एयर टाइट कंटेनर में डाल देती हूँ। इसे ट्राई करना, और अगर आपकी खांसी में आराम आएगा तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना। तो अब ये पाउडर रेडी है। नाउ आई विल टेल यू कि इसे कैसे खाना है। दूध चढ़ा दिया मैंने गैस पे, और बिल्कुल गर्म कर लेना है दूध को। और बस ½ कप दूध लेना है, ज़्यादा भी नहीं लेना दूध, बिल्कुल गर्म दूध। एकदम सोते समय इसे खाना है। खाना खा के, पानी पी के, उसके बाद 1 टीस्पून इसे खा लें, और ऊपर से आधा ग्लास बिल्कुल गर्म, ½ कप बिल्कुल गर्म दूध पी लें, जस्ट बेड टाइम पे। ओके, बाय बाय। आपकी तबीयत ठीक रहे, टेक केयर।